ये भाई हमारा करिया भालू। ओ भालू देख के चले जान रहा है ऐसे है कि है भालू बेटा। हाँ ना अपने ही से वो साइड देख के चले गए ये साइड नहीं भाई ये हमारा करिया भालू झूला भी झूलता है, झूला भी झूलता है, झाड़ में लग चल जाता है। और कहाँ है भाई ये गोरिल्ला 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 ये वो झाड़ में चढ़ रहा है। एक आइट है। अरे यार वो हमें देख के शर्म आ गया है, छुप रहा है। बैठा हुआ है बेख दिखा। ये देखो देख के छुप रहा है। ओ भालू खड़ा हो जा भालू, खड़ा हो जा मोर भालू। ओ चंदुआ भालू। वो भाई चढ़ रहा हो झाड़ में। सीधे चक थे बा ये देख रहे कैसे हो रहा है, सुंगरा जैसे हो रहा है। लाभी वीडियो बनावे तो खतरनाक है भाई। देख बे वो देख बे ऐसे खतरनाक चढ़ते बे। अभी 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 वो तक कंचे का तू जितने सामान अरे वो चढ़ जाते हैं वहाँ। भालू ओ मेरे भालू चंदुआ भालू। उनका रखता है सीधे चक रही से देख रहा है कैसे फास्ट फास्ट हो रहा है। चल चल झूला झूलना यार। लड़के को बहुत पकड़ते है गाय। हाँ तो 18 करोड़ कमाल डाल दे भूषण। हाँ यार भाग नहीं सक रहा हो भाई वजन आ रहे हैं वो डोका देवरी में खाली करवा रहे हैं ना तिरछा होते है ना और खिलाओ ना। उड़न जैसे रहते वो जियो वाली भी आ रहे हैं। बैंड है हिप्पो दो ट्रेन कैसे मुंह पसार के बैठे हैं। एक ही ठो है अभी मुँह। दो है कहाँ है? मोड़ नहीं देख रहा है। नहीं है एक ही है वो, बड़ा वाला है वो। हाँ एक ही है। एक ही है।